हेलो गाइस, मैं हूँ यामिनी सक्सेना और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग सा वीडियो जो कि हमारी लेडीज के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। जैसा कि आप जानते हैं, बहुत सी लेडीज अपने स्किन प्रॉब्लम से जूझती हैं, लाइक पिगमेंटेशन, स्कार्स, डार्क सर्कल्स, स्किन लूज, एक्ने। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए मैंने सोचा लॉकडाउन में पार्लर्स तो ओपन है नहीं, तो मैं कुछ ऐसा आपको बनाना सिखाऊं जिसके लिए आप पार्लर्स में जाके बहुत से पैसे खर्च कर देते हैं, स्किन केयर सेंटर्स में जाके अपने बहुत पैसे खर्च कर देते हैं और कोई खास रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलता। तो मैं आज आपको इन सब प्रॉब्लम से निजात दिलाने के लिए एक ऐसी क्रीम बनाने वाली हूँ जिसका रिजल्ट अमेजिंग है। आप मेरे चेहरे पे देख सकते हैं। मैं जो भी आपको क्रीम बनाना सिखाऊंगी या कुछ भी मैं आपके लिए वीडियो बनाती हूँ, उसको पहले मैं अपने ऊपर अप्लाई करती हूँ, फिर मैं आप लोग को दिखाती हूँ। सो इसके रिजल्ट 100% अमेजिंग हैं। आप इस क्रीम को ज़रूर बनाएं और ज़रूर ट्राई करें। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं और इसको बनाने के लिए कोई ज़्यादा झंझट नहीं। चलिए गाइस, हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। अपनी मैजिकल क्रीम बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। पहले चाहिए हमें एक कच्चा आलू जिसको मैंने काट के रखा हुआ है पानी के अंदर। एक मुट्ठी मुझे चावल चाहिए जिसको मैंने भिगो के रख दिया है। 1 से 1.5 घंटा मैंने इसको भिगो के रखा है। मुझे 3 से 4 विटामिन ई के कैप्सूल्स चाहिए और 4th इंग्रेडिएंट मेरा है एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल। तो चलिए हम अपनी क्रीम को बनाते हैं। पहले हम एक पैन लेंगे, हम इसकी फ्लेम ऑन कर देंगे। इसके अंदर हम फटाफट से जो कच्चे आलू हमने काट के रखे हैं पानी के साथ डाल देंगे और इस चावल को जो हमने भिगो के रखे हैं भी हम पानी के साथ डाल देंगे और इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे हम। और इसकी कंसिस्टेंसी हमें एकदम थिक चाहिए। इसको हम इतना बॉईल कर लेंगे कि इसकी कंसिस्टेंसी एकदम थिक ग्रेवी की तरह हो जाए। मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने ऑलरेडी एक बैच बना के रखा है। ये आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितनी है और ये सिर्फ कच्चे आलू और भीगे हुए चावल है। इसके अंदर अभी मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया। इसको इतना गाढ़ा बना देंगे हम। देखिए, जब इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी थिक हो जाए उसके बाद आप फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसको एक छन्नी की मदद से स्टेन कर लीजिए एक बोल के अंदर। जब ये पूरा स्टेन हो जाए उसके बाद ये कुछ इस तरीके का दिखेगा। आप देख सकते हैं ये सिर्फ अभी भीगे हुए चावल और कच्चे आलू का प्यूरे है जिसको मैंने बॉईल करके ऐसा बना दिया। इसके बाद हम इसके अंदर 4 विटामिन ई के कैप्सूल्स डालेंगे। काट लेंगे हम इसको। चारों कैप्सूल इसके अंदर डाल देंगे। फिर हम अपना एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल 2 चम्मच इसके अंदर डालेंगे। और इसको अच्छे से स्टर कर लेंगे। और ट्रस्ट मी गाइज, इसके कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है। इसको अप्लाई करके अगर आपको थोड़ा सा भी ड्राइनेस फील होता है, जैसे कि आप फेस पैक लगाते हैं तब होता है, तो आप इसके ऊपर अपना कोई सा भी मॉइस्चराइजर लगा लीजिए और ये फिर बिल्कुल अच्छा सा स्मूथ सा हो जाएगा। और इसको नाइट में एक बार लगाना है और सुबह उठ के आपको अपना फेस वॉश कर लेना है। और इसके
स्टोर कर लेंगे। मेरे पास एक खाली बॉटल है ऐसी इसके अंदर, और इसको हम एक हफ्ता फ्रिज के अंदर स्टोर करके रखेंगे। उसके बाद हम न्यू बैच बना लेंगे। तो टिल देन बाय, एंड डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल, which is Hangout with Yamini.